तो भाई ये फर्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस है। तो बच्चे ये कह रहे हैं कि पेपर वैसे ही आने लग रहा है लगभग जो जैसा है ना। मैथ आसान आने लग रहा है, रीजनिंग थोड़ी कैलकुलेटिव आ रही है ना, मतलब थोड़ी मुश्किल भी है। और कई बच्चे जो एक ग्रुप डी में लगा हुआ था वो ये कह रहा था कि ग्रुप डी का पेपर मुश्किल था, एएलपी का आसान है। ठीक है। तो पेपर भाई लगभग वैसे ही आने लग रहा है ना। एनालिसिस तो बंद होगी, मतलब वो क्वेश्चन शेयर करने तो अच्छा भी नहीं वैसे तो, है ना। वो प्रेशर में करना पड़ता है दूसरों के। अब देखो अपने आईडी ज़रूर लेके जाओ, उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दी है। आईडी लेके जाओ और ज़्यादा किसी के साथ भिड़ो मत, है ना। अपना पेपर दे के आओ अच्छे शांत माइंड से, टाइम से पहले जाओ और अपना सही तरह पेपर दे के आओ।